हाय दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल डी वर्ल्ड। दोस्तों, मैं पिछली बार कहा था कि मैं अलग अलग तरह के एग्जॉस्ट का कंपैरिजन करने वाला हूँ। लास्ट टाइम मेरे पास था बजूका S9 हाई परफॉर्मेंस एग्जॉस्ट और मैंने कहा था कि मैं शॉर्ट बॉटल एग्जॉस्ट के साथ इसको कंपेयर करूँगा। पर उस वक्त मैंने ये भी कहा था कि ये कंपैरिजन फेयर नहीं होगा क्योंकि जो रिकॉर्डिंग मेरे पास है उस रिकॉर्डिंग में ग्लास वूल का इस्तेमाल नहीं हुआ है, क्योंकि वो जो एग्जॉस्ट था उसमें सिर्फ मफलर था और ग्लास वूल नहीं था। तो आज मैंने मेरे दोस्त को बुलाया है जिसकी बाइक मेरे गराज में खड़ी हुई है इस वक्त। बिल्कुल मेरी तरह ही है, सिर्फ मैं स्टॉक एग्जॉस्ट यूज़ करता हूँ और वो करता है गोल्ड स्टार एग्जॉस्ट विथ ग्लास वूल। मैं आपको दोनों का कंपैरिजन इस वीडियो में दिखाऊंगा और आने वाले वीडियो में मैं आपको बताऊंगा करके किस तरह आवाज़ का जो डिफरेंस है वो ग्लास वूल में कितना है कंपेयर टू बजूका S9 में। और धीरे धीरे अलग अलग वीडियोस को हम लोग कंपेयर करते रहेंगे और हमें पता चलेगा कि कौन सा एग्जॉस्ट अच्छा साउंड देता है। अगर आपको जानना है कि अलग अलग वीडियो का में जो साउंड क्वालिटी क्या आ रही है तो प्लीज़ मेरे साथ बने रहिए, मेरे चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए। आई होप कि आपको मेरे वीडियो अच्छे लगे। तो चलिए देखते हैं करके ये दो जो वीडियो है इनका कंपैरिजन कैसा होगा। यह वीडियो है स्टॉक एग्जॉस्ट प्लस इसको मैं कंपेयर करूँगा हमारे गोल्ड स्टार्स के साथ जिसमें ग्लास वूल लगा हुआ है। आई एम श्योर आवाज़ काफ़ी डिफरेंट होंगी, बट लेट्स सी क्या डिफरेंस है। लेट्स गो।